तो दोस्तों आपने आवाज़ सुनी होगी किस तरीके से आवाज़ है। ऐसा है जैसे इसके अंदर ये दोस्तों राड की आवाज़ होती है, लेकिन ये राड की आवाज़ दोस्तों नहीं है। तो इसमें ऐसा है कि जैसे ही हल्की सी रेस देते हैं तो ये आवाज़ गायब हो जाती है, जैसे ही स्लो होती है तो ये आवाज़ इस तरीके से आती है जिस तरीके से इसके अंदर से राड की आवाज़ होती है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद अरसलान और आप देख रहे हैं एम अरसलान एमसीएम यूट्यूब चैनल। दोस्तों उम्मीद है आज आप खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम सीखेंगे 100 सीसी यूनाइटेड मोटर बाइक। दोस्तों इसमें से इंजन से आवाज़ आ रही है एक्स्ट्रा, कुछ अजीब किस्म की आवाज़ है। दोस्तों अपने दोस्तों के साथ शेयर करूंगा और इंशाल्लाह उसके फॉल्ट को भी आसानी से हम ट्रेस करेंगे, किस तरीके से हम स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए फॉल्ट को ट्रेस कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह बहुत ही आसान सिंपल तरीके से इंशाल्लाह हम फॉल्ट को ढूंढेंगे। और फॉल्ट कैसा है पहले आपको वो चेक करवा दूँ किस तरीके से आवाज़ आ रही है। तो किक लगाना भाई साहब, स्टार्ट करो। तो दोस्तों आपने आवाज़ सुनी होगी किस तरीके से आवाज़ है। ऐसा है जैसे इसके अंदर ये दोस्तों राड की आवाज़ होती है, लेकिन ये राड की आवाज़ दोस्तों नहीं है। तो इसमें ऐसा है कि जैसे ही हल्की सी रेस देते हैं तो ये आवाज़ गायब हो जाती है, जैसे ही स्लो होती है तो ये आवाज़ इस तरीके से आती है जिस तरीके से इसके अंदर से राड की आवाज़ होती है। या कोई और लगा लें, अपना आइडिया होता है, लेकिन इंशाल्लाह इसमें इस आवाज़ को क्लियर करना सीखेंगे। सबसे पहले दोस्तों हमने क्या काम करना है, हमने जस्ट इसके मैग्नेट के टापे को ओपन करना है, क्योंकि इसमें बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है ये आवाज़ तब भी इस तरीके से आती है अगर हमारा मैग्नेट का नट वगैरह लूज़ हो, और तब भी ऐसी आवाज़ हमें देखने को मिलती है कि हमारा क्लच बक्से का नट वगैरह लूज़ हो। फॉल्ट को हम बहुत आसानी से बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे। दोस्तों आपने सबसे पहले बिल्कुल बारीक बारीक काम करने होते हैं जो बिल्कुल आसान आपको लगें, जिस तरीके से आपका मैग्नेट का नट हो गया, क्योंकि इसमें ऐसा होता है बाज़ दफ़ा हम ज़्यादा पार्ट्स नहीं खोल सकते, अगर ज़्यादा खोलेंगे तो हमारे लिए मुश्किल होगा। दोस्तों टाइम भी सेफ़ रहे और कस्टमर भी परेशान ना हो और किसी किस्म की हमें दिक्कत ना आए। तो सबसे पहले हमने इसके दोस्तों मैग्नेट टापे को उतारना है। तो ये दोस्तों हमने फाइनली मैग्नेट का इसका नट चेक कर लिया है। दोस्तों मैग्नेट का नट बिल्कुल ठीक से अपनी जगह पे टाइट है। दोस्तों इस साइड से तो हमारी बाइक बिल्कुल दुरुस्त है। दोस्तों दूसरी साइड से हम इसका क्लच कवर खोलेंगे, यानी कि दो साइड, दाएं साइड वाला कवर होता है जिसके अंदर क्लच प्लेटें और बॉक्स वगैरह होता है। दोस्तों वहाँ पे हमारा फॉल्ट बिल्कुल आसानी से मिलेगा इंशाल्लाह। वहाँ पे हम सबसे पहले हमने सिलेंसर खोलना है और इसका नीचे वाला पैरदान खोलना और हमारा टापा बाहर आ जाएगा। दोस्तों हमने फाइनली इसका सिलेंसर भी रिमूव कर लिया है और हमने जो पैरदान वगैरह होता है नीचे वाला दोस्तों वो भी हमने रिमूव कर लिया और इसकी किक भी हमने फाइनली खोली। उसके बाद हमने इसका जो क्लच वाली जो केबल है इसको भी डिस्कनेक्ट कर लिया है, यानी कि इसको उतार लिया है। उसके बाद हमने ये 8 mm के जो बोल्ट हैं टापे के दोस्तों दाएँ साइड की, ये हमने ओपन करने हैं। दोस्तों तो जल्दी से फटाफट इसको रिमूव करेंगे। दोस्तों आपने आहिस्ता आहिस्ता हिलाते जाना है और आपने इसका ऑयल वगैरह निकाल लेना है। उसके बाद हल्का फुल्का हिलाएंगे हम क्लच वर्म को दबाकर, उसके बाद ये हमारा बआसानी के साथ बाहर आ जाएगा। ये आपने बाहर निकाल लेना है आसानी से, एहतियात से। दोस्तों ये इंजन हमारा ओपन हो चुका है। उसके बाद हम ये देखेंगे कि आया कि आवाज़ कहाँ से आ रही है बारीकी से। दोस्तों ये हमारा जो बैरिंग प्लेट है दोस्तों, इसका जो जैन है मेन दोस्तों वो टूटा हुआ है। ये टूटा क्यों है दोस्तों, लाजमन ये ढीला होगा। दोस्तों ये हमारे जो बोल्ट हैं हमें ये लूज़ की शक्ल में नज़र आ रहे हैं। दोस्तों ये जैन टूटने का नुकसान ये होता है कि अगर ये जैन टूट जाए तो अंदर की जानिब प्रॉपरली हमारे ऑयल पंप के सप्लाई कनेक्टिंग राड को नहीं जाती। कनेक्टिंग राड को अगर नहीं जाएगी सप्लाई प्रॉपरली तो वो जल्दी से आवाज़ कर जाएगा। दोस्तों आवाज़ करने लग जाएगा तो वो ख़राब हो, यानी कि टाइम हमारा कम निकलेगा, इंजन हमारी लाइफ कम हो जाएगी। तो लिहाजा इन चीज़ों का भी आपने ख़ास ख्याल रखना होता है। दोस्तों जो ये जैन है इसको भी हम नया लगाएंगे। और दोस्तों जो हमारी बैरिंग प्लेट है हम बैरिंग को भी चेक करेंगे, आया कि हमारा बैरिंग, खाली हमने सिर्फ साउंड को ही नहीं देखना होता, दूसरी चीज़ों को भी हमने ज़रूर देखना होता है। अब यहाँ से मैं जहाँ पे फिंगर लगा रहा हूँ, उंगली लगा रहा हूँ, यहाँ से ये देखें नट भी ढीला है जो इसका पेच है, यानी कि जो बैरिंग वाली प्लेट का। और ये हमारी जो क्लच कवर होता है, जो मेन क्लच टापा जिसको हम कहते हैं, उसके साथ यहाँ से अटैच होता है दोस्तों, जहाँ से हमें ये साउंड मिलता है वो टक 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 टक, वो इस तरीके से साउंड आता है जैसे हमारा यानी कि राड की आवाज़ हो दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों आपने ये खोल के आपने अंदर की जानिब से दोस्तों चारों पेच आपने ऐसे ही टाइट नहीं कर देने। अगर आप ऐसे ही टाइट कर देंगे तो हमें ये मालूम नहीं है कि ये आवाज़ गायब होगी या
नहीं, लेकिन अंदर से हम खोलेंगे पहले, इसका चैन भी रिप्लेस करेंगे और इसका जो नट है मेन उसको देखेंगे आया कि वो ढीला है तो उसे टाइट कर देंगे। अगर वो टाइट है तो बड़ी अच्छी बात है, नहीं है तो फिर उसको ये भी देखेंगे कि अगर ये ढीला हुआ है ये किस वजह से हुआ है, उसका लाक तो ख़राब नहीं है। अगर उसका लाक ख़राब है तो लाक बदल दें, तब्दील कर दें। अगर वो स्लिप है तो आप नए से लगा दें। और ये आप चारों पेच चेक कर लें कि आया कि ये फ्री हालत में तो नहीं है। बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि ये फ्री होने की वजह से जल्दी लूज़ हो जाते हैं। उसके बाद हम बैरिंग को भी चेक करेंगे दोस्तों, और ये जो टूटा हुआ चैन है हम इस चैन को भी न्यू लगाएंगे और इसको लगाने के बाद इंशाल्लाह हमारा काम मसला हल हो जाएगा। आप एक एक चीज़ को बारीकी से समझेंगे इंशाल्लाह। मेरा ख़्याल नहीं कि आप नाकाम होंगे, इंशाल्लाह आप दिल से काम करेंगे तो ज़रूर कामयाब होंगे। दोस्तों काम कोई भी हो, ये कुछ काम ऐसा होता है कि कुछ तजर्बे की बेस पे होता है और कुछ काम ऐसा होता है कि मेरे दोस्तों जितना मर्ज़ी चाहे तजर्बा हो, चाहे मैं ही क्यों ना हूँ दोस्तों, काम हम जैसे जैसे खोलते जाएंगे हमें हमारा फ़ाल्ट सामने आता चला जाएगा। ये आप बात याद रख लें दोस्तों कि आप दिल से काम करेंगे ना, जैसा मर्ज़ी फ़ाल्ट हो। उसके बाद देखो हमने ये दोस्तों खोल लिया है इसका, यानी कि जो अंदर से दोस्तों ये जो नट हमने चारों खोल लिए हैं। उसके बाद में ये फिंगर लगा के देखूँगा कि आया कि हमारा नट टाइट है या लूज़ है। अब तो हमें ऐसे नज़र आ रहा है जैसे ये टाइट है, लेकिन फिंगर मैं ज़रूर लगाऊंगा या पेचकस ज़रूर लगाऊंगा, क्योंकि हमें ये शक व शुबहात में नहीं छोड़ना। ये देखना, मैं हल्का सा हिलाऊंगा, ये देखें हमारा नट ढीला है। यहाँ से हमें पता चलता है कि हमें नट को तब्दील करना पड़ेगा या इसे टाइट करना पड़ेगा। अगर ये टाइट नहीं होता मेरे दोस्तों तो फिर आपने नया लगाना है। अगर ये टाइट होता है तो मेरे दोस्तों आप इसे यहीं पर टाइट कर दें, लाक को ओपन करके उसके बाद आप टाइट करके लाक को लगा दें ताकि ये खुले ना। उसके बाद आपने चैन लगाना है और चारों पेच आपने लगा देने हैं ध्यान से। दोस्तों तमाम पार्ट्स फिटिंग करने के बाद दोस्तों अब पहले आवाज़ आपको सुनवाई थी वो कैसी थी, लेकिन अब मैं सुनवाने जा रहा हूँ वो कैसी है। लेकिन सुनने से पहले आप ये बात जहन में रख लें दोस्तों, कोई भी काम आप करें ना तो जिस तरीके से मुझे डाउट था ना, पहले मैंने मैग्नेट का नट यानी कि जो मैग्नेट व्हील है हमारा फ्लाई व्हील है जहाँ पर हमारा कॉइल कड़ा होता है दोस्तों, वो मैंने चेक किया है कि आया कि उसका नट तो ढीला नहीं है। अगर मैं ऐसे ही इधर, मुझे पहले शक व शुबहात थे कि इधर हमारा फॉल्ट है, लेकिन नहीं, फिर भी हमने कन्फर्म करना होता है मेरे दोस्तों, क्योंकि बाज़ दफ़ा ऐसा भी तो होता है कि हमारा तजर्बा गलत भी तो साबित हो सकता है। लेकिन इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैं अपने दोस्तों को यही बार बार कहता रहता हूं कि जो बिल्कुल आसान काम है ना, आप आसान काम बिल्कुल आसानी से कर लेंगे ताकि आपको आप पर टाइम भी सेफ़ रहे, आपका कस्टमर भी परेशान ना हो और आपको बाद में परेशानी भी ना बने किसी किस्म की। तो पहले मैंने वो जो नट था दोस्तों फ्लाई व्हील का वो चेक किया, वो बिल्कुल ठीक था। लेकिन जहाँ पर मेरा शक व शुबहात था दोस्तों, जहाँ पे तजर्बे की बेस पे यहाँ पे इस जगह पे, तो यहाँ पे मुझे फॉल्ट मिला तो ये मैंने खोला, जिसकी वजह से हमारा सारा मसला इधर निकला। लेकिन जो आवाज़ आ रही थी ना, जहाँ मैं फिंगर लगा रहा हूँ बार बार, इस साइड पे वो टच होता, क्योंकि अंदर मिलीमीटर के हिसाब से mm के हिसाब से फिटिंग होती। कोई भी पार्ट्स ढीला हो जाता है या वो खुल जाता है वो अपनी जगह छोड़ देता है, जिसकी वजह से स्पेस आ जाती है और वो एक दूसरे पार्ट्स के साथ टच होने लगता है, जिसकी वजह से वो साउंड करना शुरू कर देता है दोस्तों। इन चीज़ों को बारीकी से इंशाल्लाह समझेंगे तो आप अच्छे से तरीके से कामयाब हो पाएंगे। और उसके बाद मैं किक लगाने लगा हूं, आपको स्टार्ट करके दिखाता हूं इसकी आवाज़ किस तरीके से है। अब दोस्तों ये आपने आवाज़ सुनी होगी, पहले हमारी आवाज़ किस तरीके से थी और अब हमारी आवाज़ मोटर बाइक की किस तरीके से है। दोस्तों 100% हमारी बाइक बिल्कुल ठीक हो चुकी है दोस्तों, कस्टमर भी हमारा खुश हो चुका है दोस्तों अगर हमारी वीडियो दिल से अच्छी लगी है तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। किसी नए टॉपिक पे मिलेंगे इंशाल्लाह। इजाज़त।